अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मैं मॉम एंड आती चैनल से आपको वेलकम करती हूँ। अल्लाह ताला आपको और आपके बच्चों को दिनों दुनिया की नेमतें अता करे। आज मैं आपके साथ एक रेसिपी शेयर करने लगी हूँ। मेरी बेटी को आज बहुत नज़ला ज़ुकाम हल्का सा टेम्परेचर है, तो मैंने उससे कहा मैं तुझे ना यखनी सूप बना के देती हूँ। वो वाली यखनी जो कि हम बचपन में पिया करते थे। ये देखें, थोड़ा सा ये लहसुन अदरक है। मैं इसको थोड़ा सा देसी घी में या ऑयल में जैसे मुनासिब समझे आप फ्राई करें। इसको आहिस्ता आहिस्ता फ्राई करें और इसके बाद मैं फिर इसमें गोश्त डालूंगी। मेरे पास चूँकि होल चिकन नहीं था, मेरे पास सिर्फ लेग पीस थे। मैंने कहा चलो मैं इसी की बना देती हूँ, बाज़ार तो नहीं जाया जा सकता। फिर ये देखें आप, इसमें ये साबुत मसाला है जिसमें दालचीनी है, बादियान है, ज़ीरा है, 2-3 लौंग है, 2 छोटी इलायची है, 1 टीस्पून नमक है, आधी टीस्पून हल्दी है और आधी टीस्पून पिसा हुआ धनिया है। इसमें आप सौंफ भी डाल सकते हैं, डालूंगी मैं थोड़ी सी सौंफ भी। हल्दी इसलिए है कि एक तो कलर अच्छा हो जाता है, दूसरा ये है कि हल्दी जो है वो वैसे नालियों को खोलती है, अच्छी है नज़ले ज़ुकाम में। और इसको मैं अब इसी में फ्राई करूँगी। ये लहसुन अदरक फ्राई हो जाए, इसमें फिर मैं ये लेग फ्राई करती हूँ। ये देखिए मैं इसको फ्राई कर रही हूँ अच्छी तरह। अब ये थोड़ी थोड़ी फ्राई हो गई है। अब मैं इसमें ये पानी डालूँगी। अब मैं इसमें 1 लीटर पानी डालूँगी और ये जो सारे मसाले जो हैं ये भी मैं डाल दूँगी। फिर इसमें आप नमक अपनी मर्ज़ी के मुताबिक डाल सकते हैं। जब ये यखनी तैयार होगी ना, उस वक्त फिर इसको लेग पीस को अच्छी तरह भूनूंगी। फिर मैं आपको बाद का प्रोसेस बताऊँगी जब ये अच्छी तरह गल जाएंगे। और फिर इसको जैसे प्रेजेंट करनी है ये आपने यखनी सूप, फिर मैं वो भी आपको बताऊँगी। अभी इसको हम गलते हैं, तकरीबन 1 घंटा तक मैं इसे पकाऊँगी ताकि अच्छी तरह ये गल जाए। ठीक है, फिर मैं आपसे मिलती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए लेग पीस गल गए थे, उनसे सारा मैंने ये उतार लिया है। ये जो उतार के अलग कर लिया है, हड्डियों के साथ थोड़ा थोड़ा लगाया। अब इसमें मैंने थोड़ा सा बटर डाला। अब ये देखिए मैं चूल्हा ऑन करती हूँ और इसमें मैं ये दोबारा से डालती हूँ चिकन। और ये है मसाला जायफल, जवत्री और छोटी इलायची पिसा हुआ, ये इसमें डाल के इसको मैं फ्राई करती हूँ। और ये मैंने सारा सूप स्टेन कर लिया जो यखनी सारी थी। और ये इसमें से जो सौंफ वगैरह मसाला निकला तो मैंने इसमें डाल दिया। अब मैं इसको अच्छी तरह फ्राई करके दोबारा से सूप इसमें डाल दूँगी। दोबारा इसको मैं फिर 1 घंटा बनाऊँगी। और फिर जब ये तैयार होने पे आएगा ना, फिर इसमें मैं थोड़ा सा वो मसाला डालूँगी जो कि मैंने बना के रखा हुआ है। और थोड़ा सा मैं कॉर्नफ्लोर डालूँगी ताकि थोड़ा सा इसमें टच आ जाए ज़रा कि थोड़ा सा गाढ़ापन। अब ये देखें ये सारी मैं ना यखनी इसमें डाल रही हूँ। यानी इतनी मैंने 4 प्याले मैंने बचाने हैं, 4 लेग पीस थे। थोड़ी सी जो ज़्यादा थी वो खुशक हो जाएगी। अब इसी तरह मैं इसको छोड़ती हूँ पकने के लिए, फिर मैं आपको बताऊँगी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये देखें मैं आपको सूप की फ़ाइनल शक्ल दिखाती हूँ कि सूप किस तरह प्रेजेंट करना है। असल में मैं उस लिहाज से प्रेजेंट करने लगी हूँ, किसी ज़माने में जब हम छोटे होते थे तो जब जो ही सर्दी आती थी गली मोहल्लों में भी लोगों के ठेले लग जाते थे और सूप मिला करता था। हर एक का अपना अंदाज़ होता था, हर एक का अपना तरीका होता था। तो ठेले लगाते थे, कुछ तो अपनी बैठकों में भी सूप और उबले हुए अंडे बेचते थे और हमारे घर के पास भी मिलता था। इस तरह अभी यखनी सूप है तैयार हो गया। थोड़ा सा मैंने इसमें कॉर्नफ्लोर डाला था, ऐसे नहीं बस है ये नहीं सिचुएशन में, लेकिन जैसे अगर वैसे बहुत पतला होना था। और इसमें कोई कहता था मैंने साबुत अंडा लेना है, कोई कहता था अड्डा अंडा लेना है, तो फिर वो लोग इसमें अंडा डलवाते थे। इस तरह लोग अंडा डलवाते थे। ऊपर से सर्दी, धुंध पड़ी हुई, धुंध वाली शामें और कंबल ओढ़ ओढ़ के, खेस ओढ़ ओढ़ के लोग आते थे। और फिर इस तरह 7 पाई के पास मसाला होता था जिसमें सफ़ेद मिर्च, काली मिर्च, सफ़ेद ज़ीरा, काला ज़ीरा
और नमक और धनिया और थोड़ी सी सौंफ, ये चीज़ें होती थी। फिर ऊपर से जितनी किसी की ज़रूरत होती थी वो डाल लेता था, और इस तरह फिर वो मज़े से ये सूप को इस्तेमाल करते थे। माशाल्लाह इतना मज़े का ना, आप पियेंगे तो आप वाकई कहेंगे कि ये मसाले और ये तरीक़ेकार बहुत ही पसंद आया। चलिए आप बनाएं और इसको खाएं, इंशाल्लाह आपको सर्दी में बहुत मज़ा आएगा। आजकल अभी सर्दी चल रही है, लेट ना करें, आपकी शाम रात अच्छी गुजरे। हम भी इसे रात के खाने में इस्तेमाल करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमानिल्लाह।